इसमें यहाँ पे एक छोटा सा बटन है, ये दिख रहा होगा आपको ये वाला, इसे एक बार दबाओगे तो हल्की लाइट चलेगी, दोबारा में और तेज, तीसरी बार में और तेज, मतलब फास्ट लाइट। और रखा है क्योंकि इसीलिए मैंने ये भी मंगाई है अपने लिए। और आप इससे रात में जैसे कि क्या बोलते किसी की वीडियो कॉल कर सकते हो या फ़ोटो खींच सकते हो, बहुत फ़ायदे हैं। आप इसे ज़रूर मंगाएं, मेरे मानना तो यही है। बाय।